डॉक्टर साहब लगता है मैं चालीस साल का हो गया हूं मुबारक हो मोहतरम क्या केक काटना है आ दवाई लिखनी है डॉक्टर साहब जब मैं बीस का था तो भागकर बस पकड़ लेता था अब बस आहिस्ता भी हो तो मुझसे पकड़ी नहीं जाती भाई साहब इसमें बस का कसूर नहीं अब के मेटाबोलिज्म का कसूर है चालीस साल की उम्र के बाद जिंदगी बदल जाती है लेकिन घबराने की जरूरत नहीं आज मैं बताने वाला हूं चालीस साल की उम्र के बाद सेहतमंद जिंदगी गुजारने के पांच जबरदस्त टिप इन टिप्स पर अमल करके आप सेहतमंद जिंदगी गुजार सकते हैं चालीस साल की उम्र से पहले आप बीमार होते हैं तो अपनी किसी आदत अब एहतियाती की वजह से होते हैं जैसे होटल या किसी दावत में खराब खाना खाने की वजह ऐसी आ ऐसे लोगों के दरमियान रहने से जिन्हें खांसी या छींक और सर्दी जुकाम की शिकायत हो इस बे एहतियाती की वजह से अब भी इस मर्स में मुब्तला हो सकते हैं तो ये वो बीमारियां हैं जिन्हें अपने खुद दावत दी थी लेकिन 40 साल की उम्र के बाद आपको बाज ऐसी बीमारियां हो जाती हैं जिन्हें अपने दावत नहीं दी थी जैसे शुगर ब्लड प्रेशर और हड्डियों की कमजोरी वगैरह इसलिए आज मैं आपको पांच ऐसी टिप्स बताता हूं जिन पर अमल करने से आप उन बीमारियों से जिन्हें अपने दावत नहीं दी थी उनसे बच सकते हैं। टिप नंबर एक मुतहरिक रहें जवान रहें। डेली एक्सरसाइज और वॉक दोस्तों चालीस साल की उम्र के बाद जिसम कहता है कि आराम कर लो लेकिन हमने इसे कहना है कि चल भाई उठ रोजाना कम अज कम तीस मिनट एक्टिव रहना जरूरी है डॉक्टर साहब मतलब मैं जिम ज्वाइन कर लूं। जिम वॉक योगा साइकिलिंग जो मजा दे वो करो लेकिन बिस्तर पर पड़े रहने से कुछ नहीं होगा अगर चलने का दिल ना करे तो समझ लो कि बुढ़ापा दरवाजे पर दस्तक दे रहा है अगर एक घंटा रोजाना वॉक करें तो और ज्यादा बेहतर है वॉक के अलावा स्ट्रेचिंग योगा और हल्की वर्जिश को अपने रूटीन में शामिल करें तैराकी कर सकते हैं या इंडोर गेम्स भी खेल सकते हैं इस तरह एक्टिव रहने से आपके जिस्म में खून का दौरान अच्छा रहता है आपके जिस्म को ऑक्सीजन ज्यादा पहुंचती है आप जो खाना खाते हैं वो आपके जिस्म को ज्यादा बेहतर तौर से लगता है जिस्म के तमाम बेहतर तौर पर काम करने लगते हैं जिससे आपका जिस्म बहुत सी बीमारियों से महफूज हो जाता है डॉक्टर साहब तो आज से ही मैं वाक शुरू कर देता हूँ टिप नंबर दो खाने पीने में होशियारी खाने पीने में समझदारी जरूरी है अब वो दिन गए जब पूरा बकरा खाकर हजम कर लिया जाता था डॉक्टर साहब तो अब क्या खाऊं? सबसे पहले मैं तुम्हें पानी की अहमियत बताता हूं रोजाना मुनासिब मकदार में पानी पीना बहुत जरूरी है हमारी जमीन का सत्तर फीसद हिस्सा पानी है और हमारे जिस्म का भी सत्तर फीसद हिस्सा पानी है पानी आपके जिस्म के लिए बहुत जरूरी है चालीस साल की उम्र से पहले जब आपको प्यास लगती थी इस वक्त आप पानी पीते थे लेकिन अब 40 साल की उम्र के बाद आप एक जरूरी और अहम चीज के तौर पर पानी का इस्तेमाल करेंगे आप कोशिश करें कि हर एक डेढ़ घंटे के बाद एक गिलास पानी पिए या एक दिन में आप 10 से 12 गिलास पानी पिए या ढाई ऐसी तीन लीटर पानी पिए अगर आपको ये हिसाब रखना मुश्किल लगता है तो आप अपने पेशाब के रंग पर नजर रखें अगर पेशाब पीले रंग का आ गहरे पीले रंग का है तो ये जिसम में पानी की कमी को जाहिर करता है इसलिए आपको और ज्यादा पानी पीने की जरूरत है याद रखें नॉर्मल हालत में पेशाब का रंग हल्का पीला अब पानी की तरह होता है पानी आपके जिस्म के बहुत से अफाल के लिए बहुत जरूरी है जैसे जिस्म से फाजिल मादों को खारिज करने के लिए पानी जरूरी है योर्क एसिड जिस्म का एक ऐसा ही फाजिल मादा है जिसको जिस्म से खारिज करने के लिए पानी जरूरी है इसलिए कोशिश करें कि अब पानी की कमी का शिकार ना हो जिस्म में पानी की कमी को पूरा करने के लिए अब पानी ज्यादा पिए इसके अलावा ऐसे फल इस्तेमाल करें जिनमें पानी की मकदार ज्यादा होती है जैसे तरबूज खरबूजा और खीरा ककड़ी वगैरह इसके अलावा दही और लस्सी में भी ज्यादा मकदार में पानी मौजूद होता है आप उनका भी इस्तेमाल करके पानी की कमी से बच सकते हैं पानी की तरह आपको खाना खाने में भी बहुत एहतियात की जरूरत है 40 साल की उम्र से पहले आप ज्यादा एक्टिव होते हैं और आपका मेटाबॉलिज्म भी फेस्ट होता है और आप जो खाते हैं वो आसानी से हजम हो जाता है इसलिए आपने देखा होगा कि बच्चों और नौजवानों में तोंद नहीं होती है लेकिन 40 साल की उम्र के बाद आपके के निजाम इनज़ाम में तब्दीली आने लगती है और आपका मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है जिसकी वजह से जिस्म में चर्बी ज्यादा जमा होने लगती है और आपका वजन बढ़ने लगता है इसलिए खाने पीने में एहतियात बहुत जरूरी है सब्जियां प्रोटीन सेहतमंद चिकनाइयां और फाइबर्स का इस्तेमाल ज्यादा करें और चीनी और नमक का इस्तेमाल कम करें डॉक्टर साहब मतलब बिरयानी निहारी हलवा सब बंद कर दो नहीं नहीं ये चीजें तुम कभी कभार खा सकते हो लेकिन रोजाना निहारी के होगे तो खुद ही निहारने के काबिल नहीं रहोगे टिप नंबर तीन नींद पूरी करो वरना आंखें डरेक्यूला बन जाएंगी दोस्तों नींद सिर्फ आराम का नाम नहीं है ये एक कुदरती फैक्ट्री है जहां दिमाग की सफाई होती है याददाश्त महफूज होती है हारमोन्स मुतवाजन होते हैं दिल शुगर बिल्ड प्रेशर सब रिसीट होते हैं इसलिए अच्छी सेहत के लिए अच्छी नींद बहुत जरूरी है नींद और नींद की कमी से होने वाले मसाइल और नींद न आने का कुदरती और घरेलू इलाज इस मौजू पर हमारी वीडियो मौजूद है हम डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे रहे हैं अब इस वीडियो को जरूर देखें चालीस साल की उम्र के बाद नींद पर खूस तवज्जो देने की जरूरत है डॉक्टर साहब इसके लिए मुझे क्या करना होगा रात को स्क्रीन देखकर कर सुना बंद करो सात से आठ घंटे की नींद जरूरी है वरना अगले दिन ऐसे लगोगे जैसे तीन दिन से भूखे हो लेकिन डॉक्टर साहब, WhatsApp, एप फीस बिक यूट्यूब उन सब का किया क्या करूं इन सब को नींद के वक्त खुदा हाफिज कहो, वरना बुढ़ापा जल्दी आ जाएगा अच्छा डॉक्टर साहब, आज से मोबाइल रात दस बजे बंद कर दूंगा टिप नंबर चार स्ट्रेस कम होगी जिंदगी लंबी होगी पहली बात यह है कि इंसान की फितरत है कि वो दूसरे इंसानों के साथ मिलकर रहता है कोई भी इंसान अकेला और तनहा जिंदगी नहीं गुजारना चाहता है अकेले रहने और अपने जज्बात और एहसास को दूसरों के साथ शेयर न करने से आप जहनी बीमारियों में मुबतला हो सकते हैं इसलिए जरूरी है कि आपके रिश्तेदारों में या दोस्तों में कुछ लोग ऐसे हों जिनके साथ आप अप अपनी हर बात चाहे वो खुशी हो या कोई टेंशन हो आप उनके साथ शेयर कर सकें दूसरी बात यह कि हमें जिंदगी में अक्सर नाकामी का भी सामना करना पड़ता है जिसकी वजह से हमारे जहन पर कभी कभी बहुत बुरा असर पड़ता है नाकामी और नाकामी के खौफ की वजह से भी बहुत से जहनी अमराज जन्म लेते हैं इसलिए जरूरी है कि अब नाकामी की सूरत में दो बातें हमेशा याद रखें पहली बात यह कि नाकामी कभी भी मुस्तकिल नहीं होती बल्कि ये वक्ती या आर्जी होती है दूसरी बात ये कि नाकामी का लफ्ज अपनी जिंदगी से निकाल दें क्योंकि बड़ा मशहूर जुमला है कि किसी भी काम में या तो आपको कामयाबी मिलती है या आपको एक तजर्बा हासिल होता है जिस तरह पहले मैंने आपसे कहा है कि आप अपनी जिस्मानी सेहत के लिए रोजाना कम अज कम तीस मिनट निकाली इसी तरह आप अपनी जहनी सेहत के लिए भी रोजाना कम अज़ कम तीस मिनट निकालें इस वक्त में आप अप अपनी पसंद की चीजें इंजॉय करें जैसे दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ हंसी मजाक करना छोटी छोटी खुशियों को सेलिब्रेट करना हफ्ते में एक दिन अपने काम और कारोबार से वक्त निकाल कर दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ सैर तफरी करें यह इंसान की फितरत है कि वो एक ही तरह के काम करने से और यकसानियत से बोरियत और उकताहट महसूस करने लगता है इसलिए जरूरी है कि आप अप अपने काम और कारोबार से वक्त निकाल कर अपने जहन को दूसरी तरफ लगाएं इससे आपका दिमाग फ्रेश होगा और आप तरोताजा महसूस करेंगे अगर कभी आप पर मुश्किल हालात आ जाएं, तो अपने आप को इल्जाम ना दें। बहुत से लोगों की आदत होती है कि वो हर परेशानी और तकलीफ का इल्जाम खुद को देने लगते हैं याद रखें इससे आपकी जहनी सेहत पर बहुत बुरा असर पड़ता है इसलिए जरूरी है कि आप अपने बारे में मुस्बत सोच रखें और मुश्किल हालात में खुद को मुस्बत बातें समझाएं याद रखें आपकी जहनी सेहत बहुत अहम है और उसके लिए सबसे जरूरी है शेयरिंग जब आप कोई बात किसी के साथ शेयर कर लेते हैं तो उसके मनफी असरा आप पर बहुत कम असरअंदाज होते हैं और अगर आपको लगता है कि दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ कोई परेशानी शेयर करने से बाद में आपको बदनाम किया जा सकता है तो आप अपनी तमाम परेशानियां अल्लाह के साथ शेयर करें ये बहुत जरूरी है कि आप अपने जज्बात और एहसास को किसी न किसी के साथ शेयर जरूर करें इससे आपकी जहनी सेहत अच्छी रहेगी इसीलिए कहा जाता है कि शेयरिंग इस करें। इसको मुख्तसर तौर पर यूँ समझ लें कि स्ट्रेस कम करें क्योंकि ज्यादा टेंशन लेने से बाल सफेद और दिल बीमार हो जाता है लेकिन डॉक्टर साहब दफ्तर घर बिल टैक्स सब स्ट्रेस देता है हाँ भाई लेकिन सबको दिमाग में जगह मत दो वर्जिश गहरे सांस और हंसी मजाक को जिंदगी में शामिल करो डॉक्टर साहब मतलब मैं लतीफे सुनने शुरू कर दू हाँ अगर वो लतीफे हंसाने वाले हों वरना और ज्यादा स्ट्रेस बढ़ जाएगा टिप नंबर पांच रेगुलर चेकअप करो वरना पछताओगे ये ऐसी टिप है जिस पर बहुत कम लोग अमल करना चाहते हैं और वो ये है कि हर छह महीने के बाद अपने डॉक्टर के पास बाकायदा चेकअप के लिए जाना चाहिए लेकिन बहुत से लोग इस बात से इनकार करते हैं और वजह इसकी ये बताते हैं कि जब तक आपकी गाड़ी में कोई खराबी ना हो आप मैकेनिक के पास नहीं ले जाते हैं तो इसी तरह अगर आपको कोई तकलीफ नहीं है तो आप भी डॉक्टर के पास न जाए लेकिन यहाँ पर आप एक बात बहुत ही अच्छी तरह से समझ लें कि अगर गाड़ी में कोई खराबी हो और आप इसे ठीक न कराएं तो आप गाड़ी को बाद में तब्दील कर सकते हैं आप नई गाड़ी ले सकते हैं लेकिन इंसानों में ऐसा नहीं होता 40 साल के बाद जो बीमारियां होती हैं अक्सर उनकी जाहिर नहीं होती हैं जैसे गुर्दे की बीमारियों में अलामत अक्सर गर्दों के बहुत ज्यादा खराब होने के बाद ही जाहिर होती है इसी तरह जिगर की बीमारियों में अलामत अक्सर जिगर के बहुत ज्यादा खराब होने के बाद जाहिर होती है हाई ब्लड प्रेशर को खामोश कातिल कहा जाता है वजह इसकी यह है कि इसकी अलामत अक्सर जाहिर नहीं होती है इसकी अलात बहुत मामूली होती है जिसे मरीज नज़रअंदाज कर देते हैं शुगर की अलामत भी बहुत ही गैर वाजहे और आम सी होती है जिसे सिर्फ डॉक्टर ही आसानी से शनाख्त कर सकते हैं इसलिए जब अब बाकायदगी से डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर अब की अलात के मुताबिक मुख्तलिफ टेस्ट करवाते हैं जिससे मर्ज की तशीस में मदद मिलती है इसलिए इन बीमारियों की जो बगैर दावत के आती हैं रेगुलर चेकअप से उनकी तशीस वक्त पर हो जाती है और उनका इलाज आसान हो जाता है और आप इन अमराज से होने वाली पैचीगियों से महफूज रहते हैं तो भाई रेगुलर चेकअप को एक जुमले में इस तरह समझ लो कि गाड़ी को टाइम पर सर्विस करवाते हो ना तो अपने जिस्म की सर्विस भी कराओ यानी के बिल्ड प्रेशर शुगर कोलेस्ट्रोल और दिल की जांच हर छह महीने बाद करवाओ ताकि सब कुछ कंट्रोल में रहे डॉक्टर साहब और अगर कुछ निकल आया तो तो पहले ही पता चल जाएगा और मर्ज पर काबू पालेंगे वरना बाद में अफसोस होगा डॉक्टर साहब अपने तो मेरी आंखें खोल दे आज से मैं वाक अच्छी गजा नींद रिलैक्सेशन और चेकअप सब कुछ करूंगा बस यही जोश कायम रखना है और अगर भूलने लगो तो दोबारा मेरे पास आ जाना लेकिन हांपते हुए नहीं दोस्तों 40 साल की उम्र के बाद अब माशी तौर पर और समाजी तौर पर सेट होते हैं इसलिए ये वो वक्त होता है जब आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अच्छा वक्त गुजारते हैं लेकिन अगर आप 40 साल की उम्र के बाद अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखेंगे तो आप मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो सकते हैं आपका वक्त और पैसा दोनों इसी बीमारी में ज़ाय होगा और ये बेवक्त की भाग दौड़ होगी इससे बचने के लिए हमारी बताई हुई उन पांच टिप्स पर अमल करें और सेहतमंद जिंदगी गुजारें। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें ताकि वो भी सेहतमंद जिंदगी गुजार सकें। हमारे चैनल डॉक्टर ए एस एन हेल्थी हमेशा को सब्सक्राइब करें और सेहत और तंदुरुस्ती से मुतालिक वीडियोस देखते रहें हमेशा सेहतमंद रहें हमेशा खुश रहें अल्लाह हाफिज